बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? एडवांसेस इन सप्लाई चेन मैनेजमेंट, वी आर डूइंग पार्ट टू। टुडे वी आर गोइंग टू मूव टुवर्ड्स चैप्टर नंबर 9, दैट इज डिमांड फुलफिलमेंट एंड एटीपी। देर आर मल्टीपल लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स ऑफ दिस चैप्टर। वेरी फर्स्ट वन इज टू एक्सप्लेन द प्लानिंग प्रोसेस that determines how the actual customer demand is fulfilled. सबसे पहले तो ये explain करना है, इसका learning objective है कि planning process क्या है, फिर उसके बाद जो determine करता है कि actual customer demand को कैसे fulfill किया जा सके। Then the second objective is also to discuss traditional versus modern approach of order fulfillment, के क्या डिफरेंस है ट्रेडिशनल अप्रोच और मॉडर्न अप्रोच के दरमियान ऑर्डर फुलफिलमेंट के हवाले से। द नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव इज हाउ द आइडिया ऑफ एपीएस बेस्ड डिमांड फुलफिलमेंट इज टू यूज द सप्लाई इंफॉर्मेशन ऑफ द मास्टर प्लान टू क्रिएट रिलायबल ऑर्डर कोड्स। देन द नेक्स्ट लर्निंग ऑब्जेक्टिव इज द स्ट्रक्चरिंग ऑफ एटीपी अलॉन्ग द मोस्ट इंपॉर्टेंट डायमेंशंस प्रोडक्ट time and customer will be explained. So these are different learning objectives of this chapter which inshallah we'll try to complete. So before starting today's lecture, as usual, let's first of all have the summary of the last lecture, that what we did in that last lecture. We explained the purpose and results of master planning. पिछले लेक्चर में हम लोगों ने पर्पस और उसके रिजल्ट्स मास्टर प्लानिंग के क्या होते हैं उनको डिस्कस करा था, एंड हाउ इट हेल्प इन द स्मूथ फ्लो ऑफ मटेरियल अलोंग द सप्लाई चेन, और ये कैसे मदद करती है एक स्मूथ फ्लो ऑफ मटेरियल को पूरी सप्लाई चेन के दरमियान। एफिशिएंट यूटिलाइजेशन एंड बैलेंस ऑफ सप्लाई एंड डिमांड, कैसे इंश्योर करता है एफिशिएंट यूटिलाइजेशन को और एक बैलेंस बिटवीन सप्लाई एंड डिमांड। How master plan module helps to take decision based on demand, कैसे एक master plan module help करता है decision लेने का based on demand, how to select and determine planning horizon and periods, कैसे select किया जाता है और determine किया जाता है planning horizon को और periods को, decisions, objectives, data and results have also been discussed. So steps to generate a master plan have also been discussed in detail. हम लोगों ने देखा कि master plan को कैसे discuss किया जा सकता है, we discussed different steps in detail so that to have a detailed glimpse of master plan preparation. Today's lecture will explain the planning process that determines how the actual customer demand is fulfilled. आज का लेक्चर एक्सप्लेन करेगा प्लानिंग प्रोसेस को और डिटरमिन करने का बताएगा कि कैसे डिमांड फुलफिलमेंट को कस्टमर के हवाले से एक्चुअली डिटरमिन किया जाता है। डिस्कशन ऑफ ट्रेडिशनल वर्सेस मॉडर्न अप्रोच ऑफ ऑर्डर फुलफिलमेंट विल आल्सो बी इंक्लूडेड। इन दोनों के दरमियान में हम लोग एक कंपैरिजन करेंगे कि पहले लोग कैसे इसको किया करते थे और अब एक मॉडर्न अप्रोच क्या है ऑर्डर फुलफिलमेंट की। How the idea of APS based demand fulfillment is to use the supply information. कैसे APS based demand fulfillment का idea use किया जा सकता है supply information में, of the master plan to create reliable order quotes and the structuring of ATP along the most important dimensions, product, time and customer will be explained. So इन तमाम जो dimensions हैं इनके हवाले से we'll talk about the master plan के कैसे इसको create किया जाता है। So what would be the layout of today's lecture? We'll start from demand fulfillment and ATP. हम लोग demand fulfillment और ATP से बात का आगाज करेंगे। Then we'll talk about available to promise. Then we'll talk about structuring of ATP by product, जिसमें हम लोग इसको सब डिस्कशन करेंगे, मेक टू स्टॉक, असेंबल, कॉन्फ़िगर टू ऑर्डर,
then make to order. Then we'll talk about structuring of ATP by time. Then we'll talk about structuring of ATP by customer, जिसमें demand constrained mode और supply constrained mode दोनों को discuss करेंगे. So this would be the layout of today's lecture. तो मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग तैयार हैं. तो let's start. Yes. Demand fulfillment and ATP. The planning process that determines how the actual customer demand is fulfilled is called demand fulfillment. Planning process जिसके through हम ये determine करते हैं कि actual customer demand को कैसे fulfill किया जाएगा, इसको demand fulfillment कहते हैं. In other words, demand fulfillment क्या है कि जब हम लोग actual customer demand को fulfill करने का plan करते हैं, planning process perform कर रहे होते हैं, तो that is known as demand fulfillment. The demand fulfillment process calculates the first promise date for customer orders. Demand fulfillment process जो है ये calculate करता है पहली promise date customer orders के लिए, and thus strongly influences the order lead time, और फिर strongly influence करता है order lead time के ऊपर, and then on time delivery और on time delivery पर. तो ये जो demand fulfillment process है ये प्रॉपरली कैलकुलेट करता है कि कस्टमर डेट क्या है ऑर्डर की, फिर उसके बाद लीड टाइम क्या होना चाहिए, और ऑन टाइम डिलीवरी को एंश्योर करने की कोशिश करता है. इन टुडेज कंपेटिटिव मार्केट्स इट इज इंपॉर्टेंट टू जनरेट फास्ट एंड रिलायबल ऑर्डर प्रोमिसेस. आज की कंपेटिटिव मार्केट में ये बहुत अहम है कि एक फास्ट और रिलायबल ऑर्डर प्रोमिसेस को जनरेट किया जाए इन ऑर्डर टू रिटेन कस्टमर्स एंड इंक्रीज मार्केट शेयर, ताकि कस्टमर रिटेन रहे और मार्केट शेयर भी इंक्रीज हो. दिस होल्ड्स पर्टिकुलरली ट्रू इन एन ई बिजनेस एनवायरमेंट. ये 100% ट्रू साबित होता है जब हम लोग ई बिजनेस एनवायरमेंट की बात करते हैं. ऑर्डर्स आर एंटर्ड ऑनलाइन, ऑर्डर्स ऑनलाइन दिए जाते हैं इन द ई बिजनेस फ्रंट एंड, एंड द कस्टमर एक्सपेक्ट्स टू रिसीव अ रिलायबल ड्यू डेट विद इन अ शॉर्ट टाइम पीरियड. और कस्टमर एक्सपेक्ट करता है कि ये शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के अंदर इसको मिलेगा. जैसे आजकल आप लोगों को बहुत अच्छी तरह बताया कि हम लोग ऑफ कोर्स मल्टीपल एड्स आते हैं. फर्स्ट करें मैं एक शर्ट ऑर्डर करता हूँ ऑनलाइन वेबसाइट के ऊपर. अब चूंकि सारा काम ऑनलाइन हो रहा है, कोई सामने ऑफ कोर्स सप्लायर नहीं है, तो एक सेंस ऑफ अनसर्टेनिटी भी थोड़ी सी ज़्यादा होती है. तो यहाँ पर कस्टमर ज़्यादा टची होता है कि एक शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम एक तो इंश्योर किया जाए और फिर डिलीवरी आपकी कमिटमेंट के मुताबिक हो जाए. और अगर डिलीवरी आपकी कमिटमेंट के मुताबिक हो जाए, ऑर्डर फुलफिलमेंट आपका एक प्रॉपर टाइम के अंदर हो जाए, तो आपका लेवल ऑफ ट्रस्ट इंक्रीज करता है. ऑफ कोर्स फिर आप लोग नेक्स्ट टाइम भी अच्छे तरीके से ऑर्डर्स देते हैं, और इसी तरह लोगों को भी मोटिवेट करते हैं कि वो भी अगर ऑनलाइन ट्रांजेक्शन करना चाहें तो दे कैन डू सो, चूंकि इसके अंदर कोई खतरे वाली बात नहीं होती. डिमांड फुलफिलमेंट एंड ATP. द प्लानिंग प्रोसेस दैट डिटरमिन्स how the actual customer demand is fulfilled is called demand fulfillment. तो ये वाली सारी बात हम लोग demand fulfillment and ATP के हवाले से ये वाली बात कर चुके, और आखिर में हम लोगों ने बात की कि जो e-business है, e-business के अंदर ये चीज और ज्यादा जो है वो टची हो जाती है. कस्टमर ऑफ कोर्स शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम को ज्यादा प्रेफर कर रहा होता है क्योंकि सारा काम ऑनलाइन हुआ है. अब जब ऑनलाइन हुआ है, इन टाइम अगर आपको जो है उसका रिस्पॉन्स मिल जाता है, तो यू विल बी लकी इनफ और ऑफ कोर्स यू विल बी वेरी मच सेटिस्फाइड. So further, e-business solutions have to support online inquiries. इसके अलावा e-business solutions जो हैं, इनको support करना होता है online inquiries को, where the customer requests are reliable due date without committing the order. जहां पर customer request करता है एक reliable due date without committing the order, order किए बगैर आपको of course उनके साथ कुछ ना कुछ commit करना पड़ता है. The fast generation of reliable order promises gets more complex as ये जो fast generation of reliable order promises है ये मजीद complex हो जाता है जैसे ही the number of products increases. जब products आपकी increase हो जाती हैं, products are configured during the ordering process, products configure की जा रही हो ordering process के दरमियान, the average product life cycles get shorter. अगर प्रोडक्ट का लाइफ साइकिल छोटा हो जाए, द नंबर ऑफ कस्टमर्स इंक्रीजेस. अगर कस्टमर्स जो हैं वो इंक्रीज कर जाते हैं,
फ्लेक्सिबल प्राइसिंग पॉलिसीज आर बीइंग इंट्रोड्यूस्ड, अगर फ्लेक्सिबल प्राइसिंग पॉलिसीज इंट्रोड्यूस की जा रही हैं तब डिमांड वेरिएशंस इंक्रीज एंड गेट लेस प्रिडिक्टेबल। तो ऐसी सिचुएशन में आपका जो फास्ट जनरेशन ऑफ रिलायबल ऑर्डर प्रोमिसेस है ये मजीद कॉम्प्लेक्स हो जाता है। क्यों? क्योंकि ऑफ कोर्स अगर प्रोडक्ट्स आपकी इंक्रीज हो रही हैं तो अब ऐसी सिचुएशन में आपका जो ऑर्डर प्रोमिसेस हैं ये थोड़े से ज्यादा शेकी हो जाते हैं। प्रोडक्ट्स की कन्फिगरेशन ऑर्डर प्रोसेस के दरमियान ही अगर करें तो ऑफकोर्स देर वुड बी द इशू। अगर एवरेज प्रोडक्ट लाइफ साइकिल छोटा होता जा रहा है इसका मतलब आप अपने पास ज्यादा अर्सा उसको रिटेन नहीं कर सकते, तो आप ज्यादा से ज्यादा ऑर्डर चाहेंगे और जल्दी जल्दी चाहेंगे कि आप ऑर्डर की फुलफिलमेंट करें। अगर नंबर ऑफ कस्टमर्स इंक्रीज हो रहे हैं तो ऑफकोर्स अब ऐसी सिचुएशन में तमाम कस्टमर्स को सेटिस्फाई करना थोड़ा सा इशू हो जाता है। फ्लेक्सिबल प्राइसिंग पॉलिसीज, अगर प्राइसिंग पॉलिसी आप लोगों के साथ ऑफकोर्स प्राइसेस को एडजस्ट कर लेते हो तो ऑर्डर्स वुड बी टू मच, तो अब ऐसी सिचुएशन में फुलफिलमेंट वुड बी कॉम्प्लेक्स। फिर डिमांड वेरिएशंस जो हैं ये इंक्रीज करती हैं और लेस जो है वो आइडेंटिफाइबल हो जाती हैं, उनको फोरकास्ट करना मुश्किल हो जाता है। ट्रेडिशनल वर्सेस मॉडर्न अप्रोच, दी ट्रेडिशनल अप्रोच ऑफ ऑर्डर प्रॉमिसिंग इज टू सर्च फॉर इन्वेंट्री। ट्रेडिशनल अप्रोच जो है वो ये है कि ऑर्डर जो कि प्रॉमिस किया गया है इसके लिए इन्वेंट्री को सर्च किया जाए एंड टू कोट ऑर्डर्स अगेंस्ट इट, और ऑर्डर्स कोट किए जाएं उसके अगेंस्ट। इफ देयर इज नो इन्वेंट्री अवेलेबल, अगर इन्वेंट्री अवेलेबल नहीं है ऑर्डर्स आर कोटेड अगेंस्ट द प्रोडक्शन लीड टाइम, तो ऑर्डर्स कोट किए जाते हैं प्रोडक्शन लीड टाइम के अगेंस्ट। दिस प्रोसीजर मे रिजल्ट इन नॉन फिजिबल कोट्स, ये प्रोसीजर रिजल्ट कर सकता है, इसका नतीजा ये निकल सकता है नॉन फिजिबल कोट्स के केस में, बिकॉज अ कोट अगेंस्ट द सप्लाई लीड टाइम में वायलेट अदर कंस्ट्रेंट्स। चूंकि कोट जो कि सप्लाई लीड टाइम के अगेंस्ट है ये वायलेट कर सकता है दूसरे कंस्ट्रेंट्स को, फॉर एग्जाम्पल अवेलेबल कैपेसिटी और मटीरियल सप्लाई, जैसे अवेलेबल कैपेसिटी या मटीरियल सप्लाई है। मॉडर्न डिमांड फुलफिलमेंट सॉल्यूशंस बेस्ड ऑन द प्लानिंग कैपेबिलिटीज ऑफ एपीएस एम्प्लॉय मोर सोफिस्टिकेटेड ऑर्डर प्रॉमिसिंग प्रोसीजर्स। जबकि मॉडर्न डिमांड फुलफिलमेंट सॉल्यूशंस जो हैं ये बेस करते हैं प्लानिंग कैपेबिलिटीज के ऊपर जो कि एम्प्लॉय होते हैं ज्यादा सोफिस्टिकेटेड ऑर्डर प्रॉमिसिंग प्रोसीजर्स के तहत, इन ऑर्डर नंबर वन to improve the on-time delivery by generating reliable quotes, on-time delivery को improve किया जाए by generating reliable quotes, to reduce the number of missed business opportunities by searching more effectively for a feasible quote, missed business opportunities को reduce किया जाए ज्यादा effective फीजिबल कोट्स की सर्च करने के बाद। मींस अगर आपके पास इफेक्टिव कोट्स होंगे तो आपका जो मिस्ड बिजनेस अपॉर्चुनिटीज हैं वो कम से कम होती चली जाएंगी। टू इंक्रीज रेवेन्यू एंड प्रॉफिटेबिलिटी बाय इंक्रीजिंग द एवरेज सेल प्राइस, आप एवरेज सेल प्राइस के इंक्रीज करने से रेवेन्यू और प्रॉफिटेबिलिटी को भी इन्हांस कर सकते हैं, लेकिन ये कब होगा? जब आपके ऑर्डर्स जो हैं वो इन टाइम फुलफिल हो रहे होंगे, कस्टमर वुड बी विलिंग टू पे यू। In the following section, the principles of APS-based demand fulfillment solutions are described and the basic notion of ATP available to promises introduced. In following section mein, principles of APS-based demand fulfillment solutions describe kiye ja rahe hain aur inka jo basic notion hai ATP ka available to promise isko bhi introduce kiya jayega. Available to promise, that is ATP. The main target of the demand fulfillment process is to generate fast and reliable order promises to the customer. Main target जो order जो demand fulfillment process का है ये fast और reliable order promises को generate करना to the customer and shield production and purchasing against infeasibility. These are the basic of course targets behind demand fulfillment. The quality of the order promises is measured by the on-time delivery
इसकी क्वालिटी जो है ऑर्डर प्रॉमिस की, ये ऑन टाइम डिलीवरी के साथ मेयर की जाती है। केपीआई एज इंट्रोड्यूस प्रीवियसली, की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स जो कि पहले इंट्रोड्यूस भी किए, तो दिस इज वन ऑफ द की परफॉर्मेंस इंडिकेटर कि आप ऑन टाइम डिलीवरी कर रहे हैं या के नहीं कर रहे। यूजिंग द ट्रेडिशनल अप्रोच, कोटिंग ऑर्डर्स अगेंस्ट इन्वेंटरी एंड सप्लाई लीड टाइम ऑफन इल रिजल्ट इन ऑर्डर प्रोमिसेस दैट आर नॉट फीजिबल। ट्रेडिशनल अप्रोच को यूज करते हुए कोटिंग ऑर्डर्स अगेंस्ट इन्वेंट्री, ऑर्डर्स को कोट करना इन्वेंट्री के अगेंस्ट और सप्लाई लीड टाइम हमेशा रिजल्ट करता है ऑर्डर प्रोमिसेस को विच आर नॉट फीजिबल। डिक्रीजिंग द ऑन टाइम डिलीवरी, इसके साथ आपकी ऑन टाइम डिलीवरी जो है वो भी डिक्रीज होती है। फिगर 9.1 इलस्ट्रेट्स दिस बाय मीन्स ऑफ अ सिंपल एग्जाम्पल। इसी सारी बात को हम लोग इस फिगर में एक सादी एग्जाम्पल से शो कर पाएंगे। अगर आप देखिए, हम एक्स एक्सिस पे अगर वीक्स रखें और वाई एक्सिस पर यूनिट्स रखें, तो वीक्स 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और यूनिट्स हैं 200 से लेकर 1000 तक। ब्लैक लाइन में जो आपको डॉट नजर आ रहे हैं, जो एक बार नजर आ रहे हैं, शो कर रहे हैं इन्वेंट्री और स्केड्यूल्ड सप्लाई। ग्रीन में कस्टमर ऑर्डर्स नजर आ रहे हैं और जो लाइन नजर आ रही है कोट्स अगेंस्ट सप्लाई एंड लीड टाइम। तो हम इस पहले ग्राफ के अंदर देख सकते हैं कि आपकी इन्वेंट्री ऑर्डर जो हैं, जो कि ग्रीन कलर में कस्टमर ऑर्डर, वो 800 आए पहले वीक में, जबकि उनकी जो कस्टमर ऑर्डर्स 800 आए और इन्वेंट्री स्केड्यूल सप्लाई जो हुई वो सिर्फ ऑलमोस्ट 500 के करीब हुई। सेकेंड वीक में ऑर्डर्स आपके आए कोई ऑलमोस्ट 750 और जो डिलीवरी हुई वो 500 के करीब हुई। बाकी तमाम वीक्स के अंदर ऑर्डर्स तो हैं लेकिन आपको डिलीवरी नजर नहीं आ रही या सप्लाई नजर नहीं आ रही। फिर अगर हम लोग मास्टर प्लान की बात करें दूसरी साइड पर, तो मास्टर प्लान कस्टमर ऑर्डर्स और कोर्स अगेंस्ट मास्टर प्लान, तो यहां पे आपको मास्टर प्लान जहां पर नजर आ रहा है, मास्टर प्लान हर एक के लिए है लेकिन ऑर्डर्स वहां पर आपको कम नजर आ रहे हैं। तो डिमांड वेव बियॉन्ड द स्टैंडर्ड लीड टाइम, डिमांड वेव करती है बियॉन्ड स्टैंडर्ड लीड टाइम एंड ऑर्डर कोटिंग अगेंस्ट लीड टाइम एंड ऑर्डर कोटिंग अगेंस्ट मास्टर प्लान, ये कुछ यहां पर शो करा। कंसिडर अ मटीरियल कंस्ट्रेंड इंडस्ट्री लाइक द हाई टेक इंडस्ट्री। अगर हम एक ऐसी इंडस्ट्री कंसिडर करें जो कि मटीरियल कंस्ट्रेंड है, मटीरियल कंस्ट्रेंड मीन्स के जहां पर मटीरियल का ऑफकोर्स प्रॉब्लम होता है, एंड लेट अस अज्यूम दैट अ स्पेसिफिक कॉम्पोनेंट हैज अ स्टैंडर्ड लीड टाइम ऑफ 2 वीक्स, और अज्यूम करते हैं कि इसका जो स्टैंडर्ड लीड टाइम है जिस कंपोनेंट की हम बात कर रहे हैं वो 2 हफ्ते है। देर आर रिसीट्स फ्रॉम द सप्लायर्स स्केड्यूल फॉर द नेक्स्ट 2 वीक्स, हमारे पास रिसीट्स हैं जो कि हमें स्केड्यूल हैं कि मिल जाएंगी सप्लायर से अगले 2 हफ्तों में। एंड एज वी अज्यूम आ मटीरियल कंस्ट्रेंड इंडस्ट्री, और चूंकि हम अज्यूम करते हैं कि मटीरियल कंस्ट्रेंड इंडस्ट्री है, नो एडिशनल सप्लाई विल बी अवेलेबल फॉर द नेक्स्ट 2 वीक्स, अगले 2 हफ्तों में हमें एडिशनल सप्लाई नहीं मिलेगी। द वॉल्यूम ऑफ न्यू कस्टमर ऑर्डर्स दैट नीड टू बी प्रोमिस्ड फॉर वीक 1 एंड वीक 2 इज एक्सीडिंग द वॉल्यूम ऑफ द स्केड्यूल्ड रिसीट्स। वॉल्यूम जो हमारे पास नए कस्टमर्स का है जिनके साथ हमने ऑर्डर प्रॉमिस किए हैं वीक 1 और वीक 2 के अंदर, ये एक्सीड कर रहा है फॉर द वॉल्यूम ऑफ स्केड्यूल्ड रिसीट। जो हमारे पास स्केड्यूल्ड रिसीट है आफ्टर 2 वीक्स, उससे जो हमने ऑर्डर बुक किए हैं उससे ज्यादा है। फिगर 9.1A इलस्ट्रेट्स दिस सिचुएशन। फिगर 9.1A जो है ये यही सिचुएशन बताती है कि ऑर्डर ज्यादा है लेकिन हमारे पास सप्लाई नहीं है। स्टैंडर्ड MRP लॉजिक इज टू स्केड्यूल ऑल न्यू ऑर्डर्स अगेंस्ट द स्केड्यूल्ड रिसीट्स। इसके मुताबिक आपको सिर्फ वो ऑर्डर्स बुक करने चाहिए जो कि आपकी स्केड्यूल्ड रिसीट्स के अकॉर्डिंग हो, एंड इफ नॉट ऑल ऑर्डर्स कैन बी सेटिस्फाइड, और अगर ऐसा नहीं है तो तमाम ऑर्डर्स को सेटिस्फाई किया जा सकता है बाय दैट अगेंस्ट द स्टैंडर्ड लीड टाइम, स्टैंडर्ड लीड टाइम के अगेंस्ट। इन आर एग्जाम्पल 2 वीक्स जैसे 2 हफ्ते है, तो हम जो ऑर्डर्स लेंगे वो स्टैंडर्ड लीड टाइम के अगेंस्ट लेंगे कि 2 हफ्ते के बाद जब हमें डिलीवरी मिलेगी तो विल बी एबल टू गिव यू बैक। इन अदर वर्ड्स MRP अज्यूम्स इनफिनिट सप्लाई, दूसरे लफ्जों में MRP अज्यूम करता है इनफिनिट सप्लाई को बियॉन्ड द स्टैंडर्ड लीड टाइम, स्टैंडर्ड लीड टाइम के बियॉन्ड, एंड क्रिएट्स सप्लाई रिकमेंडेशन बेस्ड ऑन द ऑर्डर बैकलॉग, और क्रिएट करता है सप्लाई रिकमेंडेशन को
ऑर्डर बैकलॉग्स की बेसिस पर. द ग्रे लाइन इन फिगर 9.1A शोज द कोड्स क्रिएटेड बाय द एमआरपी लॉजिक. ये जो ग्रे लाइन हमने देखी थी 9.1A में, ये कोड्स शो कर रही थी जो कि एमआरपी लॉजिक के थ्रू क्रिएट की गई. इन वीक 3 दैट इज आफ्टर द स्टैंडर्ड लीड टाइम, तीसरे हफ्ते में जबकि लीड टाइम गुजर गया, ऑल ऑर्डर्स आर स्केजुअल्ड दैट कैन नॉट बी कोटेड अगेंस्ट द स्केजुअल्ड रिसीट्स. तमाम ऑर्डर्स जो कि स्केजुअल्ड हैं, इनको हम लोग स्टैंडर्ड रिसीट्स के अगेंस्ट प्लॉट नहीं कर सकते, इनको कोट नहीं कर सकते. क्यों? क्योंकि रिसीट्स वी आर नॉट श्योर बट वी हैव ऑर्डर्स विद अस. इट इज क्वाइट क्लियर दैट द फुलफिलमेंट ऑफ दिस डिमांड वेव विल नॉट बी फिजिबल. ये बिल्कुल साफ नजर आ रहा है कि इन चीजों की फुलफिलमेंट जो है दैट वुड नॉट बी फिजिबल. एज द वेरिएबल सप्लाई इल मोस्ट प्रोबेबली नॉट इंक्रीज बाय 100% फ्रॉम वन वीक टू द नेक्स्ट वीक. क्योंकि जो वेरिएबल सप्लाई है ये मोस्ट प्रोबेबली इंक्रीज नहीं करेगी 100% फ्रॉम वन वीक टू द नेक्स्ट वीक. तो द आइडिया ऑफ एपीएस बेस्ड डिमांड फुलफिलमेंट इज टू यूज द सप्लाई इंफॉर्मेशन ऑफ द मास्टर प्लान टू क्रिएट रिलायबल ऑर्डर कोड्स. तो ये जो आइडिया एपीएस बेस्ड डिमांड फुलफिलमेंट का है ये यही है कि इस्तेमाल किया जाए सप्लाई इंफॉर्मेशन को मास्टर प्लान में से और रिलायबल ऑर्डर कोड्स लिए जाए. मतलब पहले मास्टर प्लान बना हुआ हो, हमें मास्टर प्लान में से नजर आ रहा हो कि कौन कौन सी चीज हम लोगों को कब कब मिलनी है, उसके अगेंस्ट ऑर्डर्स को बुक किया जाए. फिगर 9.1B शोज द मास्टर प्लान एंड द ऑर्डर्स कोटेड अगेंस्ट द मास्टर प्लान. फिगर 9.1 भी बता रही है हमें मास्टर प्लान के बारे में और ऑर्डर्स जो के कोट किए अगेंस्ट दिस मास्टर प्लान. फॉर वीक 3 द मास्टर प्लान रिफ्लेक्ट्स द कंस्ट्रेंट्स ऑफ द सप्लायर्स. तीसरे हफ्ते में मास्टर प्लान रिफ्लेक्ट करता है सप्लायर्स के कंस्ट्रेंट्स को. एंटिसिपेटिंग एज लाइट इंक्रीज ऑफ द सप्लाई वॉल्यूम दैट इज कंसिडर्ड टू बी फिजिबल. जिसे एंटिसिपेट किया जाता है कि एक लाइट इंक्रीज करेगा सप्लाई वॉल्यूम जो कि कंसिडर किया जाता है फिजिबल. एज ऑर्डर्स आर कोटेड अगेंस्ट द मास्टर प्लान द अनरियलिस्टिक अजम्पशन ऑफ इनफिनिट सप्लाई बियॉन्ड द स्टैंडर्ड लीड टाइम इज ऑब्सोलीट रिजल्टिंग इन मोर रिलायबल ऑर्डर प्रोमिसेस. तो हम कह सकते हैं एज ऑर्डर्स आर कोटेड अगेंस्ट द मास्टर प्लान, जैसे ऑर्डर्स कोट होते हैं मास्टर प्लान के अगेंस्ट, एक अनरियलिस्टिक अजम्पशन ऑफ इनफिनिट सप्लाई बियॉन्ड द स्टैंडर्ड लीड टाइम इज ऑब्सोलीट. तो ये ऑब्सोलीट हो जाती है रिजल्टिंग इन मोर रिलायबल ऑर्डर प्रोमिसेस, जिसका रिजल्ट ज्यादा रिलायबल ऑर्डर प्रोमिसेस की फॉर्म में नजर आता है. इन मोस्ट एपीएस एंड ऑल्सो ईआरपी सिस्टम्स, बहुत से एपीएस में और ईआरपी सिस्टम्स के अंदर द सप्लाई इंफॉर्मेशन ऑफ द मास्टर प्लान दैट इज यूज्ड एज द बेसिस फॉर ऑर्डर प्रोमिसिंग इज कॉल्ड अवेलेबल टू प्रोमिस. बहुत से एपीएस में और ईआरपी सिस्टम्स में भी सप्लाई इंफॉर्मेशन जो है मास्टर प्लान की, इसको जो कि इस्तेमाल होती है फॉर द ऑर्डर प्रोमिसिंग, इसको हम लोग अवेलेबल टू प्रोमिस बोलते हैं एटीपी. एटीपी रिप्रेजेंट्स द करंट एंड फ्यूचर अवेलेबिलिटी ऑफ सप्लाई. एटीपी रिप्रेजेंट करती है करंट और फ्यूचर अवेलेबिलिटी ऑफ सप्लाई. करंट और फ्यूचर अवेलेबिलिटी को शो करती है एंड कैपेसिटी दैट कैन बी यूज टू एक्सेप्ट न्यू कस्टमर ऑर्डर्स. अवेलेबिलिटी ऑफ सप्लाई को शो करती है और उसकी कैपेसिटी जो कि इस्तेमाल होगी टू एक्सेप्ट न्यू कस्टमर ऑर्डर्स, जिसमें आप नए कस्टमर ऑर्डर्स एक्सेप्ट करेंगे. फिगर 9.2 समराइजेस द रोल ऑफ मास्टर प्लानिंग फॉर डिमांड फुलफिलमेंट एंड एटीपी. फिगर 9.2 समराइज करती है मास्टर प्लानिंग का रोल डिमांड फुलफिलमेंट और एटीपी के लिए. द मास्टर प्लानिंग प्रोसेस इज बेस्ड ऑन द फोरकास्ट. मास्टर प्लानिंग प्रोसेस बेस होता है फोरकास्ट के ऊपर, विच रिफ्लेक्ट्स द कैपेबिलिटी ऑफ द मार्केट टू क्रिएट डिमांड. जो रिफ्लेक्ट करता है मार्केट की कैपेबिलिटी को डिमांड को क्रिएट करने के लिए. ड्यूरिंग द मास्टर प्लानिंग प्रोसेस ऑल मटीरियल कैपेसिटी एंड टाइम कंस्ट्रेंट्स ऑफ द सप्लाई चेन आर अप्लाइड टू फोरकास्ट.
मास्टर प्लानिंग प्रोसेस में तमाम मटेरियल, कैपेसिटी और टाइम कंस्ट्रेंट्स जो कि सप्लाई चेन के हैं, ये अप्लाई किए जाते हैं फोरकास्ट के लिए, रिजल्टिंग इन अ फिजिबल मास्टर प्लान, जो कि एक फिजिबल मास्टर प्लान के अंदर रिजल्ट होता है. दिस प्लान इज द कॉमन बेसिस फॉर द सप्लाई प्रोसेसेस. ये प्लान एक कॉमन बेस बनता है सप्लाई प्रोसेसेस के लिए. सप्लाई रिकमेंडेशंस फॉर परचेजिंग, प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन एटसेट्रा, जिसमें सप्लाई रिकमेंडेशंस आती हैं परचेज करने के लिए, प्रोडक्शन के लिए और डिस्ट्रीब्यूशन के लिए. एंड द ऑर्डर प्रॉमिसिंग प्रोसेस, और ऑर्डर प्रॉमिसिंग प्रोसेस के लिए जो कि बेस होता है अवेलेबल टू प्रॉमिस क्वांटिटीज के लिए. बाय दैट सप्लाई प्रोसेसेस आर सिंक्रोनाइज्ड विद ऑर्डर प्रॉमिसिंग. उस तक सप्लाई प्रोसेसेस को सिंक्रोनाइज किया जाता है ऑर्डर प्रॉमिसिंग के साथ, रिजल्टिंग इन रिलायबल ऑर्डर कोट्स, जो कि रिजल्ट होते हैं रिलायबल ऑर्डर कोट्स के अंदर. एज अ कॉन्सिक्वेंस द ऑन टाइम डिलीवरी केपीआई इज इंप्रूव्ड. नतीजतन ऑन टाइम डिलीवरी एज ए की परफॉर्मेंस इंडिकेटर जो है ये इंप्रूव होती है. तो हम कह सकते हैं कि आपकी जो एटीपी है इसके तहत आप चीजों को उस वक्त ऑर्डर्स को बुक करते हैं जब आपके पास चीजें अवेलेबल होती हैं. तो इसके साथ आपकी जो ऑन टाइम डिलीवरी है ये इंप्रूव होती है, जिसको आप एज ए की परफॉर्मेंस इंडिकेटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं. जैसे अगर हम इस फिगर के अंदर देखें तो डिमांड प्लानिंग स्टार्ट होती है, और डिमांड प्लानिंग कैसे, इंप्रूवमेंट ऑफ द फोरकास्ट एक्यूरेसी इंक्रीजेस द कस्टमर सर्विस लेवल एंड रिड्यूसेस इन्वेंट्री. तो फोरकास्ट एक्यूरेसी आपकी इंप्रूव होती है, या फोरकास्ट एक्यूरेसी इंक्रीज करती है कस्टमर सर्विस लेवल को और इन्वेंट्री को रिड्यूस करती है. इसकी बेसिस के ऊपर हम लोग प्लानिंग, डिमांड प्लानिंग करते हैं. डिमांड प्लानिंग रिजल्ट करती है मास्टर प्लानिंग के अंदर. ऑन द बेसिस ऑफ दिस डिमांड प्लानिंग हम मास्टर प्लान बनाते हैं. मास्टर प्लानिंग में एक सप्लाई रिकमेंडेशन आती हैं और एक अवेलेबल टू प्रॉमिस रिकमेंडेशन आती हैं. एज फार एज अवेलेबल टू प्रॉमिस रिकमेंडेशन इज कंसर्न, इसमें ऑर्डर प्रॉमिसिंग होती है, और सप्लाई रिकमेंडेशन के अंदर सप्लाई प्रोसेस जिसमें परचेजिंग, प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन एटसेट्रा होता है, इन दोनों को सिंक्रोनाइज किया जाता है. सिंक्रोनाइजेशन ऑफ द सप्लाई प्रोसेस एंड ऑर्डर प्रॉमिसिंग बेस्ड ऑन द मास्टर प्लान इंप्रूव्स द ऑन टाइम डिलीवरी. तो इन दोनों की बेसिस पर या भी सिंक्रोनाइज होते हैं तो आपकी ऑन टाइम डिलीवरी इंप्रूव होती है. मास्टर प्लानिंग एज द कॉमन बेसिस ऑफ सप्लाई प्रोसेसेस एंड ऑर्डर प्रॉमिसिंग. स्ट्रक्चरिंग ऑफ एटीपी. एटीपी बेस्ड ऑन एन एक्यूरेट मास्टर प्लानिंग मॉडल गारंटीज ऑलमोस्ट 100% ऑन टाइम डिलीवरी, विच इज ओनली इन्फ्लुएंस्ड बाय सप्लाई डेविएशंस ऑन द सप्लाई साइड एंड अनएक्सपेक्टेड कैपेसिटी प्रॉब्लम्स, फॉर एग्जाम्पल इन प्रोडक्शन ऑन द कैपेसिटी साइट. एटीपी बेस्ड ऑन एन एक्यूरेट मास्टर प्लानिंग मॉडल गारंटी करता है 100% ऑन टाइम डिलीवरी को, क्योंकि आपने ऑर्डर इंश्योर ही तब किया जब आपके पास अवेलेबल था, विच इज ओनली इन्फ्लुएंस्ड बाय द सप्लाई डेविएशंस, जो कि सिर्फ इन्फ्लुएंस होगा सप्लाई डेविएशंस की वजह से फ्रॉम सप्लाई साइड. और ये एक अनएक्सपेक्टेड कैपेसिटी प्रॉब्लम है जिसमें प्रोडक्शन या ऑन कैपेसिटी साइड का इशू भी हो सकता है. अदरवाइज एटीपी बेस्ड एक्यूरेट मास्टर प्लानिंग जो है ये गारंटी करती है आपको 100% टाइम डिलीवरी की, जिसको हम की परफॉर्मेंस इंडिकेटर के तौर पे भी यूज करते हैं. द मास्टर प्लानिंग प्रोसेस इज रिस्पॉन्सिबल टू क्रिएट अ फिजिबल सप्लाई प्लान बेस्ड ऑन द फोरकास्ट. मास्टर प्लानिंग प्रोसेस जो है ये रिस्पॉन्सिबल होता है एक फिजिबल सप्लाई प्लान जो कि फोरकास्ट पे बेस कर रहा हो उसकी क्रिएशन का. इफ द फोरकास्ट डज नॉट मिरर फ्यूचर ऑर्डर्स, अगर फोरकास्ट फ्यूचर ऑर्डर्स को मिरर नहीं करती, नहीं उसको देखती वेरी वेल, द प्रोबेबिलिटी इज लो दैट देयर इज एटीपी अवेलेबल व्हेन अ न्यू कस्टमर ऑर्डर रिक्वेस्ट फॉर इट. तो इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत कम होती है कि एटीपी दैट देयर इज एटीपी अवेलेबल जब एक नया कस्टमर ऑर्डर रिक्वेस्ट आएगी. एज एटीपी इज डिराइव्ड फ्रॉम द सप्लाई इंफॉर्मेशन ऑफ द मास्टर प्लान, चूंकि एटीपी डिराइव होता है सप्लाई इंफॉर्मेशन से जो कि मास्टर प्लान में गिवन होती है, इट इज स्ट्रक्चर्ड अकॉर्डिंग टू द लेवल ऑफ डिटेल
ऑफ द मास्टर प्लान. इसको स्ट्रक्चर किया जाता है लेवल ऑफ डिटेल्स के मुताबिक मास्टर प्लान की. इन द फॉलोइंग सेक्शंस द स्ट्रक्चरिंग ऑफ एटीपी अलोंग द मोस्ट इंपॉर्टेंट डायमेंशंस प्रोडक्ट टाइम एंड कस्टमर विल बी एक्सप्लेन्ड. तो अब आगे हम लोग बात करते हैं कि एटीपी जो कि इसकी स्ट्रक्चरिंग कैसे पॉसिबल है विद द मोस्ट इंपॉर्टेंट डायमेंशंस जिसमें प्रोडक्ट टाइम और कस्टमर शामिल है, इनको हम लोग कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं विद रिस्पेक्ट टू एटीपी स्ट्रक्चरिंग. नंबर वन, स्ट्रक्चरिंग ऑफ एटीपी बाय प्रोडक्ट. पहली डायमेंशन के साथ, इन प्रिंसिपल एटीपी कैन बी रिप्रेजेंटेड ऑन एनी स्टेज ऑफ द सप्लाई चेन. इन प्रिंसिपल तो यह है कि एटीपी को कहीं पर भी रिप्रेजेंट किया जा सकता है पूरी सप्लाई चेन की किसी भी स्टेज पर. फॉर एग्जाम्पल, फिनिश गुड्स, कॉम्पोनेंट्स और रॉ मटीरियल्स किसी भी स्टेज पर. द डिसीजन वेयर टू रिप्रेजेंट एटीपी बेस्ट फॉर अ सर्टन बिजनेस इज स्ट्रांगली लिंक्ड विद द लोकेशन ऑफ द डीकपलिंग पॉइंट इन द पर्टिकुलर सप्लाई चेन. ये डिसीजन कि एटीपी को कहां पर रिप्रेजेंट किया जाएगा या कहां पर बेस्ट रिप्रेजेंटेशन होगी एटीपी की, ये एक सर्टन बिजनेस के लिए स्ट्रांगली लिंक करता है उस लोकेशन के साथ डीकपलिंग पॉइंट में जहां पर एक पर्टिकुलर सप्लाई चेन मौजूद है. द डीकपलिंग पॉइंट सेपरेट्स द फोरकास्ट ड्रिवन पार्ट्स ऑफ अ सप्लाई चेन फ्रॉम द ऑर्डर ड्रिवन पार्ट्स. ये जो डीकपलिंग पॉइंट्स हैं ये अलग करते हैं फोरकास्ट ड्रिवन पार्ट्स को एक सप्लाई चेन के फ्रॉम द ऑर्डर ड्रिवन पार्ट्स. क्योंकि आपके दो पार्ट्स हैं, एक फोरकास्ट एक सप्लाई ड्रिवन है और एक ऑर्डर ड्रिवन है. तो जो आपके दोनों फोरकास्टेड हैं, ऑर्डर ड्रिवन और आपके जो दूसरे फोरकास्टेड ड्रिवन हैं, इनको सेपरेट रखा जाता है. फ्लैशमैन एंड मेयर इन 2003. टिपिकली अ सेफ्टी स्टॉक इज हेल्ड एट द डीकपलिंग पॉइंट टू अकाउंट फॉर फोरकास्ट एरर्स. खसूसी तौर पर एक सेफ्टी स्टॉक को रखा जाता है एट द डीकपलिंग पॉइंट फोरकास्टिंग एरर्स को अकाउंट फॉर करने के लिए. फिगर 9.3 शोज द लोकेशन ऑफ द डीकपलिंग पॉइंट फॉर मेड टू स्टॉक. फिगर 9.3 हमें बताएगी डीकपलिंग पॉइंट के बारे में फॉर मेड टू स्टॉक, जैसे एमटीएस है. असेंबल और कन्फिगर टू ऑर्डर एटीओ और सीटीओ एंड मेक टू ऑर्डर एमटीओ बिजनेस एनवायरमेंट्स. इफ यू जस्ट सी हियर, सबसे पहले प्रोक्योरमेंट, देन मेक टू ऑर्डर और फर्स्ट स्टेज क्या है, प्रोडक्शन. देन अगर आप इसको असेंबल टू ऑर्डर या कन्फिगर टू ऑर्डर तक देखें तो ये एंटिसिपेटिव प्रोसेस फोरकास्ट है यहां तक. देन जब हम लोग मेक टू स्टॉक की बात करते हैं तो एक फाइनल असेंबली और डिस्ट्रीब्यूशन की बात आती है, ऑर्डर लीड टाइम. एंड दिस इज एक्चुअली रिएक्टिव प्रोसेसेस कस्टमर ऑर्डर्स, और इन दोनों के दरमियान में बीच में अगर आप देखें तो देर इज सेफ्टी स्टॉक्स. डीकपलिंग पॉइंट इन द मेक टू स्टॉक असेंबल कन्फिगर टू ऑर्डर एंड मेक टू ऑर्डर बिजनेस एनवायरमेंट्स एडेप्टेड फ्रॉम फ्लैशमैन एंड मायर 2003. इन एन MTS environment, make to stock environment, the standard way to represent ATP is on finished goods level. एक make to stock environment के अंदर standard way जो है ATP को represent करने का वो finished goods level पे है. For example, actual end products, articles, etc. that are to be sold or aggregated product groups. The supply and production processes in an MTS business are driven by the forecast. Supply or production process jo hai make to stock business ke andar ye driven hota hai forecast se, not by customer orders. Customer orders se drive nahi hota. Further, parts of the distribution processes can be forecast driven. Iske alawa kuch parts of the distribution process jo hain ye forecast driven hote hain. For example, if products are to be transported to regional distribution centers, agar products ne transport hona ho to the regional distribution centers, from there customer orders are served with a shorter lead time
देन फॉर अ सेंट्रल वेयर हाउस. यहाँ से कस्टमर ऑर्डर सर्व किए जाते हैं एक शॉर्टर लीड टाइम को देन फॉर अ सेंट्रल वेयर हाउस, एक सेंट्रल वेयर हाउस की निस्बत. द प्रॉमिस वुड बी गिवन अंडर कंसिडरेशन ऑफ अवेलेबिलिटी ऑफ फिनिश गुड्स. प्रॉमिस दिया जाएगा अंडर द कंसिडरेशन ऑफ अवेलेबिलिटी ऑफ फिनिश गुड्स, कि ये अवेलेबल भी है या कि नहीं. ए टी पी एंड ट्रांसपोर्टेशन टाइम्स, और ट्रांसपोर्टेशन टाइम्स के हवाले से. Examples for MTS industries are consumer packaged goods. Make to stock industries की example में consumer packaged goods शामिल हैं, food and beverages शामिल हैं, and retail. Retail businesses भी of course make to stock पे ही base कर रहे होते हैं. In some make to stock industries, the decoupling point even moves with a seasonal pattern in the distribution network. कुछ मेक टू स्टॉक इंडस्ट्रीज के अंदर जो डीकपलिंग पॉइंट है ये इवन मूव करता है सीजनल पैटर्न के साथ डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क में. देन असेंबल और कन्फिगर टू ऑर्डर. इन एन ए टी ओ एनवायरमेंट, असेंबल टू ऑर्डर एनवायरमेंट, ऑल कॉम्पोनेंट्स आर प्रोड्यूस्ड एंड और प्रोक्योर्ड ड्रिवन बाय द फोरकास्ट. असेंबल टू ऑर्डर एनवायरमेंट के अंदर तमाम कॉम्पोनेंट्स प्रोड्यूस किए जाते हैं या प्रोक्योर किए जाते हैं फोरकास्ट की बेसिस पर. ओनली फाइनल असेंबली इज ऑर्डर ड्रिवन. सिर्फ जो फाइनल असेंबली है वो ऑर्डर ड्रिवन होती है, अदरवाइज बाकी सारा आपके प्लान पे चल रहा होता है. सी फिगर 9.3. यूजुअली देर आर सम और मेनी कन्फिग्रेशन ऑप्शंस द कस्टमर कैन चूज फ्रॉम. आमतौर पर बहुत सी कन्फिग्रेशन ऑप्शंस होती हैं जिन्हें कस्टमर चूज कर सकता है. फॉर एग्जाम्पल कलर, टेक्निकल ऑप्शंस, कंट्री स्पेसिफिक ऑप्शंस लाइक पावर प्लग. फॉर एग्जाम्पल कलर हैं, टेक्निकल ऑप्शंस हैं, कंट्री स्पेसिफिक ऑप्शंस हैं लाइक पावर प्लग. एंड द एक्चुअल कॉन्फ़िगरेशन इज डिटरमिंड ओनली एट ऑर्डर एंट्री टाइम. और एक्चुअल कॉन्फ़िगरेशन जो है ये डिटरमिन होती है सिर्फ ऑर्डर एंट्री पॉइंट पर. दिस इज कॉल्ड कॉन्फ़िगर टू ऑर्डर. इसको हम कहते हैं सी टी ओ, कॉन्फ़िगर टू ऑर्डर. इन एन असेंबल और कॉन्फ़िगर टू ऑर्डर एनवायरमेंट द फोरकास्ट इज क्रिएटेड ऑन फिनिश्ड प्रोडक्ट्स और प्रोडक्ट ग्रुप लेवल. इस एनवायरमेंट में फोरकास्ट क्रिएट की जाती है फिनिश प्रोडक्ट्स या फिर प्रोडक्ट ग्रुप लेवल के ऊपर. द फोरकास्ट इज देन ट्रांसफॉर्म्ड बाय मास्टर प्लानिंग इनटू अ सप्लाई प्लान ऑन कंपोनेंट लेवल. फोरकास्ट फिर ट्रांसफॉर्म होती है मास्टर प्लानिंग के थ्रू एक सप्लाई प्लान में ऑन कंपोनेंट लेवल पर. फॉर दिस द बिल्स ऑफ मटीरियल्स ऑफ द फिनिश प्रोडक्ट्स आर एक्सप्लोडेड एंड लीड टाइम्स एंड कैपेसिटी यूजेज आर कंसिडर्ड. इसके लिए बिल्स ऑफ मटेरियल्स ऑफ फिनिश प्रोडक्ट्स जो हैं इनको एक्सप्लोर किया जाता है और लीड टाइम्स एंड कैपेसिटी यूजेज को कंसिडर किया जाता है कि कितना कितना टाइम लगेगा. इफ द मास्टर प्लान इज रिप्रेजेंटेड ऑन प्रोडक्ट ग्रुप लेवल, स्पेसिफिक प्लानिंग बिल्स ऑफ मटेरियल्स फॉर द प्रोडक्ट ग्रुप्स आर यूज्ड दैट डिस्क्राइब अ टिपिकल रिप्रेजेंटेटिव प्रोडक्ट ऑफ द दैट ग्रुप. अगर मास्टर प्लान रिप्रेजेंट करता हो एक प्रोडक्ट ग्रुप लेवल को जो कि स्पेसिफिक हो प्लानिंग बिल्स ऑफ मटेरियल्स के साथ उस प्रोडक्ट ग्रुप्स के लिए जिनको इस्तेमाल किया जाता है टिपिकल रिप्रेजेंटेटिव प्रोडक्ट ऑफ द ग्रुप को डिस्क्राइब करने के लिए. एटीपी इज देन रिप्रेजेंटेड ऑन कॉम्पोनेंट लेवल बेस्ड. तो एटीपी रिप्रेजेंट होता है फिर कॉम्पोनेंट लेवल बेस्ड के ऊपर ऑन द प्लान्ड मटीरियल रिक्वायरमेंट्स, प्लान मटेरियल रिक्वायरमेंट्स के लिए ऑन कंपोनेंट लेवल. देन मेक टू ऑर्डर. मेक टू ऑर्डर एनवायरमेंट्स आर सिमिलर टू एटीओ, असेंबल टू ऑर्डर, बट द डीकपलिंग पॉइंट इज लोकेटेड फर्दर अपस्ट्रीम. लेकिन यहां पर जो डीकपलिंग पॉइंट है वो थोड़ा सा आगे अपस्ट्रीम पर मौजूद होता है. इन एन एमटीओ एनवायरमेंट प्रोक्योरमेंट इज ड्रिवन बाय फोरकास्ट. मेक टू ऑर्डर एनवायरमेंट के अंदर प्रोक्योरमेंट जो है ये फोरकास्ट पर ड्रिवन होती है एंड प्रोडक्शन
फाइनल असेंबली एंड डिस्ट्रीब्यूशन आर ड्रिवन बाय द कस्टमर ऑर्डर्स, और प्रोडक्शन, फाइनल असेंबली और जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो कस्टमर ऑर्डर पे ड्रिवन होती है, जैसे सी फिगर 9.3. फिनिश्ड प्रोडक्ट्स एंड कंपोनेंट्स आर ईदर कस्टमर स्पेसिफिक और देर आर सो मैनी डिफरेंट वेरियंट्स दैट देयर डिमांड कैन नॉट बी फोरकास्टेड विद अ हाई एक्यूरेसी. तो फिनिश प्रोडक्ट्स और कंपोनेंट्स जो हैं ये या तो कस्टमर स्पेसिफिक होते हैं या फिर इसमें कई मुख्तलिफ वेरियंट्स मौजूद होते हैं जिनको डिमांड कैन नॉट बी फोरकास्टेड विद अ हाई एक्यूरेसी, जिनकी डिमांड हाई एक्यूरेसी के साथ फोरकास्ट नहीं की जा सकती. बिसाइड्स मटीरियल अवेलेबिलिटी, द रिक्वायर्ड कैपेसिटी इज टिपिकली एन इंपॉर्टेंट कंस्ट्रेंट फॉर द फुलफिलमेंट ऑफ कस्टमर ऑर्डर्स. मटीरियल अवेलेबिलिटी को साइड पे रखकर देखें अगर, तो जो रिक्वायर्ड कैपेसिटी है ये टिपिकली एक इंपॉर्टेंट कंस्ट्रेंट है फॉर द कस्टमर ऑर्डर फुलफिलमेंट के लिए. इन अदर वर्ड्स हम कह सकते हैं कि मटेरियल अवेलेबिलिटी को अगर कांस्टेंट भी कर दें तो जो कैपेसिटी है ये भी एक बहुत बड़ा कंस्ट्रेंट है ऑर्डर फुलफिलमेंट के लिए. ये ना हो कि मटेरियल भी अवेलेबल हो लेकिन उसकी कैपेसिटी ना हो कि हम उसको मटेरियल को फिनिश गुड में कन्वर्ट कर सकें. दस असेंबली एटीपी इन एन एमटीओ एनवायरमेंट इज रिप्रेजेंटिंग द अवेलेबिलिटी ऑफ रॉ मटीरियल. तो एमटीओ एनवायरमेंट के अंदर एटीपी रिप्रेजेंट करती है नंबर वन रॉ मटेरियल की अवेलेबिलिटी, सी डिस्क्रिप्शन ऑफ मल्टी लेवल एटीपी अबव, एंड बी द अवेलेबिलिटी ऑफ कैपेसिटी, कैपेसिटी की भी अवेलेबिलिटी इंश्योर की जाती है. फॉर दिस पर्पस स्पेसिफिक एटीपी सोर्सेज आर फॉर्म्ड, इस पर्पस के लिए स्पेसिफिक एटीपी सोर्सेज बनाए जाते हैं रिप्रेजेंटिंग द कैपेसिटी ऑफ अ स्पेसिफिक काइंड दैट इज अवेलेबल फॉर प्रॉमिसिंग कस्टमर ऑर्डर्स, जो कि रिप्रेजेंट करती है एक स्पेसिफिक टाइप की कैपेसिटी जिससे कस्टमर ऑर्डर जो है वो फुलफिल हो सकेगा. इन अदर वर्ड्स यहां पर हम ये कह रहे हैं कि मेक टू ऑर्डर वाले केस के अंदर एनवायरमेंट में हम सिर्फ मटेरियल अवेलेबिलिटी पे इन्हिसार नहीं करते, हमारा जो सेकंड इन्हिसार होता है वो कैपेसिटी पे भी होता है. इन दोनों में से कोई कंस्ट्रेंट भी अगर एक्नॉलेज हो गया या हमें नजर आया तो फिर ऑफकोर्स आप लोग कस्टमर ऑर्डर को फुलफिल नहीं कर सकते. तो ये जो मेक टू ऑर्डर है इस एनवायरमेंट के अंदर आप लोगों को कैपेसिटी एज वेल एज मटीरियल दोनों को एक ड्यू इंपॉर्टेंस देनी पड़ती है. देन स्ट्रक्चरिंग ऑफ एटीपी बाय टाइम, द सेकेंड डायमेंशन. एटीपी इज मेंटेन्ड इन डिस्क्रीट टाइम बकेट्स, एटीपी मेंटेन होती है डिस्क्रीट टाइम बकेट्स के अंदर. एज एटीपी इज डिराइव फ्रॉम द मास्टर प्लान, चूंकि एटीपी डिराइव होती है मास्टर प्लान से, द एटीपी टाइम बकेट्स कॉरेस्पॉन्ड टू द टाइम बकेट्स ऑफ द मास्टर प्लान. तो एटीपी टाइम बकेट जो है ये कॉरेस्पॉन्ड करती है टाइम बकेट्स को मास्टर प्लान के लिए. Usually, the master planning and ATP time buckets are more granular than the demand planning time buckets. अमूमी तौर पर master planning और ATP time buckets जो होती हैं ये ज़्यादा granular होती हैं demand planning time buckets की निस्बत. For example, the forecasts could be structured in weekly or monthly buckets. Forecasts को structure किया जा सकता है weekly या फिर monthly buckets में, whereas master plan and ATP could be structured in daily or weekly buckets. जबकि master plan और ETP को daily और weekly buckets के अंदर structure किया जा सकता है. Orders are quoted by consuming ATP from a particular time bucket. Orders quote किए जाते हैं ATP को from a particular time bucket consume करने के बाद. The time granularity of the master plan is usually a compromise between the needed level of detail to offer accurate promises and the performance of an APS. ये जो time granularity है master plan की ये usually compromise होती है between the needed level of detail to offer accurate promises, ताकि accurate promises जो हैं वो offer हो सकें, and the performance of an APS. The higher the level of detail the more exact a master plan has to be calculated. जितना ज्यादा level of detail होगा इतना ही exact master plan होगा जिसे calculate करना होगा, and the more time buckets have to be searched
और ज्यादा टाइम बकेट्स को सर्च करना पड़ेगा फॉर एटीपी टू जनरेट अ प्रॉमिस, एटीपी के लिए ताकि प्रॉमिस जनरेट हो सके. एन अप्रोच टू कंबाइन द जनरेशन ऑफ डिटेल्ड प्रॉमिस डेट्स एंड द अचीवमेंट ऑफ अ हाई परफॉर्मेंस इज टू स्प्लिट द टाइम होराइजन. एक अप्रोच जो कि कंबाइन करती है जनरेशन ऑफ डिटेल्ड प्रॉमिस डेट्स को एंड द अचीवमेंट ऑफ अ हाई परफॉर्मेंस, इसको टाइम होराइजन में स्प्लिट किया जाता है. इन द नियर टाइम होराइजन एटीपी इज रिप्रेजेंटेड इन डिटेल टाइम बकेट्स. करीबी टाइम होराइजन के अंदर एटीपी रिप्रेजेंट होता है डिटेल टाइम बकेट्स के अंदर, फॉर एग्जांपल डेज और वीक्स. इन द मिड टर्म होराइजन एटीपी टाइम बकेट्स आर मोर कोर्स. मिड टर्म टाइम होराइजन के अंदर एटीपी टाइम बकेट्स जो हैं ये ज्यादा कोर्स होती है, फॉर एग्जांपल मंथ्स. द नियर टाइम होराइजन इज ऑफन कॉल्ड एलोकेशन प्लानिंग होराइजन. ये जो नियर टाइम होराइजन हैं ये हमेशा कहलाते हैं एलोकेशन प्लानिंग होराइजन्स. द कॉन्सेप्ट ऑफ एलोकेशन प्लानिंग इज डिस्क्राइब्ड इन द नेक्स्ट सेक्शन. नंबर थ्री, तीसरी डायमेंशन, स्ट्रक्चरिंग ऑफ एटीपी बाय कस्टमर, द वेरी इंपॉर्टेंट डायमेंशन. अ सप्लाई चेन और अ पार्ट ऑफ अ सप्लाई चेन ऑपरेट्स ईदर इन सप्लाई कंस्ट्रेंट मोड और इन डिमांड कंस्ट्रेंट मोड. सप्लाई चेन या पार्ट ऑफ सप्लाई चेन ऑपरेट करता है ईदर इन सप्लाई कंस्ट्रेंट मोड, या तो ये सप्लाई कंस्ट्रेंट मोड में मूव करता है या डिमांड कंस्ट्रेंट मोड में मूव कर रहा होता है. मतलब या सप्लाई का इशू होगा या फिर डिमांड का इशू होगा. इफ मटेरियल एंड और कैपेसिटी आर बॉटलनेक्स, अगर मटेरियल और कैपेसिटी बॉटलनेक्स हैं देन देयर इज ओपन डिमांड, तो फिर डिमांड इज ओपन दैट कैन नॉट बी फुलफिल्ड. तो यहां पर ओपन डिमांड है जिसको फुलफिल नहीं किया जा सकता. द सप्लाई चेन सप्लाईज लेस फिनिश गुड्स then the customer request and operates in supply constraint mode. Supply chain supplies less finished goods than the customer request. Supply chain kam finished goods supply karti hai customer requests ki nisbat aur operate karti hai supply constraint mode mein. In other words, ab agar main yahan pe ye kahun ki supply constraint mode kya hua, ki customer ki demand zyada hai lekin supply थोड़ी की जा रही है, तो इसको हम लोग सप्लाई कंस्ट्रेंट मोड बोलेंगे. इफ डिमांड इज द बॉटलनेक देन ऑल डिमांड में बी मैच्ड विद सप्लाई. अगर डिमांड बॉटलनेक है तो तमाम डिमांड को सप्लाई के साथ मैच किया जाता है. द सप्लाई चेन ऑपरेट्स इन डिमांड कंस्ट्रेंट मोड. सप्लाई चेन डिमांड कंस्ट्रेंट मोड में काम करती है अगर डिमांड इज बॉटलनेक. इट इज द टास्क ऑफ द मास्टर प्लानिंग प्रोसेस टू एंटिसिपेट द ऑपरेटिंग मोड. ये मास्टर प्लानिंग प्रोसेस का टास्क है कि वो ऑपरेटिंग मोड को एंटिसिपेट करे, ऑपरेटिंग मोड ऑफ द सप्लाई चेन, कि सप्लाई चेन किस मोड के अंदर ऑपरेट कर रही है. एंड टू प्रोवाइड गुड डिसीजन सपोर्ट टू टेक अप्रोप्रिएट काउंटर मेजर्स इन एडवांस. और अच्छी डिसीजन सपोर्ट फ्राहम करती है अप्रोप्रिएट काउंटर मेजर्स ऑप्ट करने के लिए इन एडवांस, मतलब पहले से ही मेजर्स ले लिए जाएं. इन द फॉलोइंग वी डिस्क्राइब बोथ ऑपरेटिंग मोड्स ऑफ सप्लाई चेन्स इन मोर डिटेल. तो ये जो दोनों ऑपरेटिंग मोड्स हैं इनको हम लोग ज्यादा डिटेल में डिस्कस कर सकते हैं. एंड एक्सप्लेन द इंपैक्ट ऑन द स्ट्रक्चरिंग ऑफ एटीपी अलोंग द कस्टमर डायमेंशन. और इनको हम एक्सप्लेन कर सकते हैं अलोंग द कस्टमर डायमेंशन, इनका इंपैक्ट एटीपी पर एक्सप्लेन करने के साथ साथ. डिमांड कंस्ट्रेंट मोड. इन डिमांड कंस्ट्रेंट मोड द सप्लाई चेन इज एबल टू जनरेट एक्सेस सप्लाई दैट इज नॉट रिक्वेस्टेड एंड इल मोस्ट प्रोबेबली नॉट बी कंज्यूम्ड बाय कस्टमर्स. डिमांड कंस्ट्रेंट मोड में सप्लाई चेन एबल होती है एक्सेस सप्लाई को जनरेट करने की जो कि रिक्वेस्टेड नहीं है and will not most probably not be consumed by customers, or most probably ye consume bhi nahi hogi customers se. In demand constraint mode the master plan must help to identify
sources of excess supply. Demand constrained mode में master plan को लाजमी help करना चाहिए excess supply sources को identify करने के लिए, क्योंकि of course demand constrained mode क्या होगा, जहां पे supply ज्यादा हो जाएगी लेकिन demand जो है वो कम है. तो हमें master plan के अंदर ये identify करना चाहिए कि कौन कौन से sources हैं जहां से supply increase हो रहा है. The usage of the corresponding supply chain components might then be reduced in order to save costs. तो corresponding supply chain components जो के reduce हो सकते हैं cost को save करने के लिए, और additional demand has to be generated by promotional activities, या additional demand generate की जाए promotional activities करने के साथ और other additional sales measures. मतलब एक बात तो यह है कि हम ये identify करें demand constraint mode के अंदर कि supply ज्यादा कहां से हो रही है. दूसरी बात यह भी हो सकती है कि हम demand को increase करें, आप कुछ promotional measures लें, आप अच्छी advertisement करें, quality को enhance करें, या लोगों से पूछें कि उनकी कौन सी need थी जो fulfill नहीं हो पा रही, तो ultimately आपकी जो overall demand है that would be increased. The capability of a supply chain to produce excess supply is an indicator for inefficiencies in the supply chain. ये जो capability है supply chain की excess supply produce करने की, ये एक indicator है for inefficiencies in the supply chain, कि supply chain में कहीं ना कहीं पर inefficiencies मौजूद हैं, चाहे वो demand constraint हो चाहे वो supply constraint हो. Supply constraint mode. In supply constraint mode, not all customer demand can be fulfilled. Tamam customer demand fulfill nahi ho sakti. To supply constraint mode is an opposite of demand constraint mode. Jaise demand constraint mode ke andar supply was excessive but the demand was less. But in supply constraint mode, demand is excessive but the supply is less. Master planning must support the decision how to generate additional supply and also how to allocate supply to demand. मास्टर प्लानिंग में ये लाजमन डिसीजन सपोर्ट होना चाहिए कि एडिशनल सप्लाई कैसे जनरेट होगी और कैसे सप्लाई को डिमांड के साथ एलोकेट किया जा सकेगा. इफ ऑर्डर्स आर प्रॉमिस्ड ऑन अ फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व पॉलिसी, अगर ऑर्डर्स प्रॉमिस किए जाते हैं फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व पॉलिसी की बेसिस पर, ऑल ऑर्डर्स आर ट्रीटेड द सेम विदाउट टेकिंग द प्रॉफिटेबिलिटी, तमाम ऑर्डर्स ट्रीट किए जाते हैं एक ही पैराहे में विदाउट टेकिंग द प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ द ऑर्डर, ऑर्डर की प्रॉफिटेबिलिटी लिए बगैर. द इंपॉर्टेंस ऑफ द कस्टमर एंड द फैक्ट वेदर द ऑर्डर वॉज फोरकास्टेड और नॉट इन टू अकाउंट. इंपॉर्टेंस ऑफ द कस्टमर और फैक्ट यह है कि क्या ऑर्डर को फोरकास्ट किया जा रहा है या कि इन कॉन्सिडरेशन ही नहीं लिया जा रहा. तो यहां तक ऑफ कोर्स मास्टर प्लानिंग जो है, मास्टर प्लानिंग के अंदर इस चीज को एड्रेस करना चाहिए कि कैसे सप्लाई को इंक्रीज किया जा सके इफ दैट इज सप्लाई कंस्ट्रेंट मोड. और अगर सप्लाई कंस्ट्रेंट मोड के अंदर हम लोगों को डिमांड बहुत ज्यादा आ रही है और सप्लाई जो है वो नहीं हो रही, तो मास्टर प्लान के अंदर हम लोग एडिशनल सप्लाई को देख सकते हैं कि कौन कौन से मोड्स हैं जहां से हम लोग एडिशनल सप्लाई को इंक्रीज कर सकते हैं. एज अ कॉन्सिक्वेंस द प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ द बिजनेस, the relationship to the customers and the performance of the supply chain may be jeopardized. Kehta hai ki iske natije mein business ki profitability, relationship with the customers and the performance of the supply chain, ye tamam cheezein jeopardized ho sakti hain. A good example of how business can be optimized by using more sophisticated order promising policies then first come first served is given by the revenue management activities of international premium airlines. Ek bahut achhi example ke business ko kaise optimize kiya ja sakta hai, agar zyada sophisticated order promising policies li jaye then first come first served basis jo ke revenue management activities of international premium airlines ko manage karta hai. Premium airlines keep a specific fraction of the business and the first class seats open even if more economy customers are requesting seats. Premium airlines क्या करती हैं, एक specific fraction जो है business के लिए वो business और first class seats का open रखती हैं, चाहे
ज्यादा इकोनॉमी कस्टमर्स जो है रिक्वेस्ट कर रहे हैं सीट्स के लिए, देन द टोटल नंबर ऑफ इकोनॉमी सीट्स, टोटल नंबर ऑफ इकोनॉमी सीट्स से भी. फॉर ईच फ्लाइट सम ऑफ द बिजनेस क्लास एंड फर्स्ट क्लास सीट्स आर एलोकेटेड टू द बिजनेस एंड फर्स्ट क्लास पैसेंजर्स बेस्ड ऑन द फोरकास्टेड पैसेंजर नंबर्स फॉर दैट फ्लाइट. हर फ्लाइट में कुछ बिजनेस क्लास और फर्स्ट क्लास सीट्स एलोकेट की जाती हैं बिजनेस और फर्स्ट क्लास पैसेंजर्स को, उनकी फोरकास्टेड पैसेंजर नंबर्स फॉर दैट फ्लाइट को फोरकास्ट करने के बाद. ओनली अ शॉर्ट टाइम बिफोर द फ्लाइट डिपार्ट्स एलोकेशंस आर रिलीज्ड. सिर्फ थोड़े से टाइम पहले, अभी फ्लाइट ने जब टेक ऑफ करना है उससे पहले ये इंफॉर्मेशन रिलीज की जाती है कि कैसे इसको एलोकेट किया गया. एंड पैसेंजर्स आर अपग्रेडेड टू द नेक्स्ट हायर क्लास, और पैसेंजर्स को नेक्स्ट हायर क्लास के अंदर अपग्रेड कर दिया जाता है. बाय दैट एयरलाइंस अचीव अ हायर एवरेज सेल्स प्राइस फॉर द अवेलेबल सीट्स एंड स्ट्रेंथन द रिलेशनशिप टू देयर इंपॉर्टेंट कस्टमर्स. इस सिचुएशन में एयरलाइन एक अपनी हायर सेल प्राइस भी अचीव कर लेती है फॉर द अवेलेबल सीट्स, और इनका रिलेशनशिप जो है वो कस्टमर्स के साथ वो मजीद स्ट्रेंथन होता है, द बिजनेस क्लास एंड द फर्स्ट क्लास पैसेंजर्स. तो ऑफ कोर्स ऐसी सिचुएशन में दे कैन ऑफ कोर्स क्रिएट द गुड रिलेशनशिप विद द कस्टमर्स, और उनका जो ट्रस्ट है वो भी इंक्रीज करता है, और ऐसी सिचुएशन में दे कैन एनहांस देयर सीट्स एज वेल, देयर रेवेन्यू एज वेल. और जो फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व बेसिस है उसके अंदर सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है कि ऑफ कोर्स आप अपने टारगेट्स जो है उनको फुलफिल नहीं कर पाते. तो जहां पर सप्लाई कंस्ट्रेंट सिचुएशन हो आप लोगों को थोड़ा सा टेक्निकली मूव ऑन करना चाहिए. तो यहां तक ही रखते हैं आज का लेक्चर. एज यूजुअल लेक्चर खत्म करने से पहले लेट्स हैव अ समरी कि आज हम लोगों ने क्या कुछ किया. टुडेज लेक्चर हैज एक्सप्लेन्ड द प्लानिंग प्रोसेस दैट डिटरमिन्स हाउ द एक्चुअल कस्टमर डिमांड इज फुलफिल्ड. आज का लेक्चर एक्सप्लेन करता है प्लानिंग प्रोसेस को जो कि डिटरमिन करता है कि कैसे कस्टमर डिमांड को फुलफिल किया जाए. डिस्कशन ऑफ ट्रेडिशनल वर्सेज मॉडर्न अप्रोच ऑफ ऑर्डर फुलफिलमेंट की हमने वॉज ऑल्सो इंक्लूडेड. Then, how the idea of APS-based demand fulfillment is to use the supply information of the master plan to create reliable order quotes and the structuring of ATP along the most important dimensions. और हमने ATP को तमाम dimensions के साथ discuss किया जिसमें product, time और customer तीनों शामिल हैं. Product के साथ भी देखा कि product के साथ कौन कौन से constraints शामिल होते हैं, किस किस तरीके से ATP move कर सकता है. टाइम के साथ देखा, फिर हम लोगों ने इसको कस्टमर्स के साथ भी देखा जिसमें सप्लाई कंस्ट्रेंट और डिमांड कंस्ट्रेंट की बात की. रिमेनिंग पोर्शन ऑफ स्ट्रक्चरिंग ऑफ एटीपी बाय कस्टमर्स एंड ऑर्डर प्रॉमिसिंग विल बी एक्सप्लेन्ड इन द नेक्स्ट लेक्चर. बाकी हम लोग इंशाल्लाह अगले लेक्चर में देखेंगे. तो उम्मीद है आप लोगों ने आज का लेक्चर इंजॉय किया होगा, समझ भी आया होगा. इस उम्मीद पर आप लोगों से इजाजत चाहूंगा कि आप लोग अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखेंगे और बहुत से ज्यादा खुश रहेंगे. बहुत शुक्रिया आप लोगों का. अल्लाह हाफिज़.